श्रीमद्भागवतम सेवंथ कैंटो डिस्कस ऑन सेवंथ कैंटो दिस इज चैप्टर 15 चैप्टर इज एंटिटेड इंस्ट्रक्शंस फॉर द सिविलाइज्ड ह्यूमनिटी श्लोक इज 21 सो इन दिस श्लोक यू कैन हियर इट पंडिता बहु राजन बहु जना संशयाचिदा सहसस्पतयोपिएके Translation proper by Divine Grace Srila Prabhupada. O King Yudhishthir, many persons with varied experience, many legal advisors, many learned scholars, and many persons eligible to become presidents of learned assemblies fall down into his life because of not being satisfied with their position. For spiritual advancement, one should be materially satisfied. For if one is not materially satisfied, his greed for material development will result in the frustration of his spiritual advancement. There are two things that nullify all good qualities. One is poverty. Daritra daso guna rati nasi. Daritra daso guna rashi nasi. If one is poverty stricken, all his good qualities become null and void. Similarly, if one becomes too greedy, his good qualifications are lost. Therefore, the adjustment is that one should not be poverty-stricken, but one must try to fully satisfy with bare necessities of life and not be greedy. For a devotee to be satisfied with the bare necessities is therefore the best advice for spiritual advancement. Learned authorities in devotional life consequently advise that one not endeavor to increase the number of temples and mathas. Such activities can be undertaken only by devotees experienced in propagating Krishna consciousness. In North India, all the Goswamis of Vrindavan constructed large temples. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur also constructed large centers known as Gauri Mathas. Therefore, temple construction is not bad, provided proper care is taken for the propagation of Krishna consciousness. Even if such endeavors are considered a greedy to satisfy Krishna, and therefore, so first of all, I would like to welcome all of you this evening. Session discussion on Srimad Bhagavatam. I hope you all have already attended some sessions, right? Anyone is here? First time? Very new? Or first time? Coming for the first time in class, or before also you attended any class? First time. This first time. Okay. So now we are discussing some spiritual topics, material topic and spiritual topic. Two topics are there. Outsiders generally they engage in material talks, right? Material talks like talk which are related to material. Talks which are related with Krishna, they are called spiritual topics. So something which is related to Krishna or something which is related to ourselves, how we can liberate ourselves. There are so many life forms are there. Bahut sare jeev jantu hai. There are so many living entities are there. Everyone is engaged in some kind of activities, right? Everyone is engaged. Do you find any creature who is like, who says, I don't have any work to do? Any living creature, any living entity which is having nothing to do? Anyone who says, I have so much time that I think, I don't know, I have nothing to do. No one, right? Everyone is engaged. Dogs, cats, elephant, everyone, right? Especially human being, they are too engaged. They don't have time because now Gita Marathon is there. So you are distributing books in a Delhi station. So you see people are just running like rats, ants. They are always running, right? You'll never find any ant stopped somewhere unless they will find some sweet, will not stop. Similarly, people are also running for what? Running for money,
Yeah, obviously. And just to fulfill some necessities of life. Ahara Nidra. Ahara Nidra. Especially for Ahara Nidra, everyone is engaged, all the living entities, all 84 lakh species, and 84 lakh yoni. Every living entity is engaged in some kind of activities. And here Sukhdeva Goswami is instructing that this is not the proper activity for human being, especially. Human being are meant not just to fulfill the necessities of life, but to think something beyond this basic necessity. So yeah, that's why Sukhdeva Goswami says, so this discussion is going on between, this is 7th canto, so this is discussion between Yudhishthir Maharaj and Narad Muni. Narad Muni explained about Prahlad Maharaj to Yudhishthir Maharaj, then Yudhishthir Maharaj asked some question to him. I want to know what are the ideal society about the four varna and four ashramas. So in that area, Narad Muni started discussing about the civilized human being. So these are the instructions for the civilized human being. And the translation is, I will read it again. O King Yudhishthir, many persons with varied experiences, many legal advisors, many learned scholars, and many persons eligible to become president of learned assemblies fall down into hellish life because of not being satisfied with their position. So the foremost thing for anyone to be happy is satisfaction. Agar koi satisfied hai, then he'll be really happy. So we'll discuss something, this satisfaction. So you'll find there are so many devotees in the past, just by satisfaction they became happy. Like you may have heard about the Sudama Brahman, right? He is not too wealthy, not too much wealthy. But he is just having some small hut, and there he was practicing with his wife. And he was happy. Because he was engaged in service to Krishna. So that is the thing. If someone is satisfaction, how one will be satisfied? Just by engaging in service of Krishna. Like there are so many things. Just like in previous verses, some solutions were given. I will just see. Let's suppose someone is too angry, बहुत उसको क्रोध आ रहा है, तो क्रोध को सेटिस्फाई करने का तरीका क्या है? He can chastise the enemy, जिसके ऊपर उसको गुस्सा आ रहा है, उसको chastise कर सकता है, उसको डांटेगा, फिर उसका गुस्सा क्या होगा? थोड़े देर में शांत हो जाएगा, right? Let's suppose someone is very hungry, hunger and thirst can be satisfied with what he eats. अगर किसी को बहुत भूख लग रहा है, so how will you get satisfaction? By eating. किसी को बहुत क्रोध आ रहा है, गुस्सा आ रहा है, इफ समवन इज वेरी एंग्री, सो व्हाट इज द सॉल्यूशन? इज एंगर विल सैटिस्फाइड बाय चेस्टाइजमेंट एंड इट्स रिएक्शन. लाइक किसी को जिसके ऊपर गुस्सा आ रहा है, उसको डांटेगा, थोड़े देर बाद उसका गुस्सा शांत हो जाए. बट लेट समवन इज ग्रीडी, ग्रीडी मींस ही इज हैविंग नो सैटिस्फैक्शन, सो व्हाट इज द सॉल्यूशन फॉर ग्रीडीनेस? अगर किसी कोई बहुत ज्यादा ग्रीडी है, ग्रीडी मींस हिंदी में क्या बोलते हैं? लालच, मोह. So if someone is too greedy, want something, I want this so much, I want to build an entire empire, so what is the solution for that? Any solution? Can you guess? So Shastra says, agar koi bahut jyada greedy hai, even if he'll conquer all the directions of the world, still he will be unsatisfied. उसको सब कुछ मिल जाएगा, उसके बाद भी वो क्या रहेगा? एंड दैट इज द कंडीशन नाउअडेज. यू विल सी एवरीवन इज अनसैटिस्फाइड. किसी के पास सब कुछ है, किसी के पास थोड़ा है, किसी के पास थोड़ा ज्यादा है, बट ही ऑलवेज वांट सम मोर, राइट? जस्ट लाइक यू मे हर्ड अबाउट एलेक्जेंडर, राइट? ही वाज अ किंग, ही हैज कॉन्क्वर्ड ऑल द वर्ल्ड, राइट? ऑल द डायरेक्शंस, सब तरफ उसने जीत लिया था. एट लास्ट ही केम टू इंडिया,
But you know how he died? Alexander. Maybe so many are there, I think. So he had some disease, some mosquito bite, some malaria or something like that. Okay, that matter. But what he said before dying? Said that जब मैं मर तो मुझे कौन लेके जाएगा मेरे मेरे क्रेमेटोरियम तक कौन लेके जाएगा? The best of the doctors, जो सबसे अच्छे डॉक्टर्स हैं वो मुझे, उसने सब कुछ जीत लिया लेकिन एक मच्छर के काटने से उसकी क्या हो गई? सबको जीता लेकिन एक मच्छर से क्या हुआ? वो हार गया, मॉस्किटो, मॉस्किटो बैट, मलेरिया, है ना? पूरे वर्ल्ड को जीता उसने, बड़े बड़े किंग्स को, बड़े बड़े राजाओं को हरा दिया लेकिन एक मच्छर को नहीं हरा पाया, मच्छर के काटने से. सो बिफोर डाइंग ही टोल्ड दैट मुझे जो है अग्नि, जहां तक उसको अग्नि दिया होगा या फिर जहां तक भी ले गया होगा, मुझे कौन लेके जाए? जो बेस्ट ऑफ द डॉक्टर्स. और जब मुझे लेके जाए, मुझे जब दफनाया जाए तो क्या किया जाए? मेरे हाथ को बाहर रखे, और रास्ते में, जिस रास्ते में मुझे लेके जाएगा वहां पर क्या होना चाहिए? पूरे रास्ते पर जितने भी ज्वेल्स हैं, सोने चांदी जो मैंने अर्न किया अभी तक, वो सब क्या कर दिया जाए? बिछा दिया जाए. और जब वो जीत रहा था तो ही वाज सो अनसैटिस्फाइड, वो जहां जीतता था, जहां कॉन्कर करता था, वहां पर जीत के वहां 10 दिन से ज्यादा नहीं रुकता था. ही जस्ट प्रोसीड फर्दर, आई वांट मोर, ये हो गया, अब नेक्स्ट, व्हाट नेक्स्ट, व्हाट नेक्स्ट. So much greediness, so much. So Alexander at last, because why he is doing all these three things? Doctor leke jayega, ya fir raste mein sone chandi bichha diya jaye, haath khule rakho. Kyun? Kyunki yahan jab Bharat mein aaya to Bharat mein kya hai? Bahut sare sadhu sant. To actually is process mein usne kahi sadhu santon se mila tha, kahi sadhu se. Unhone dekha ki ek sadhu ulta latak ke tapasya kar raha tha. To usse uska discussion hua. बोले कि आप उल्टा क्यों लटके हो? प्रणाम करो, मैं कौन हूँ? राजा हूँ. बोला कि तुम कोई राजा नहीं हो, मैंने पूरे विश्व को जीता है, तुमने कुछ नहीं जीता है, तुमने अपने मन को नहीं जीता तो कुछ नहीं. दैट इज लाइक अ फॉर हिम बहुत बड़ा एक धक्का लगा, ये सब को जीत लिया लेकिन मन को नहीं जीता. एंड द साधु, आई हैव कॉन्कर्ड एवरीथिंग बिकॉज आई हैव कॉन्कर्ड माई ओन माइंड, आई एम सेटिस्फाइड. So, Alexander ने क्यों ऐसा किया? दुनिया को दिखाना चाहता था कि जो गलती मैंने किया और कोई ना दोहराओ उसको, जो गलती मैंने किया उसको और ना दोहराओ. कई बार हम बोलते हैं लोग मर जाते हैं, क्यों मर जाते हैं? क्योंकि अच्छे डॉक्टर नहीं थे. तो Alexander बोला कि कभी आगे भविष्य में ऐसा कोई ना बोले कि मेरे पास कोई अच्छे डॉक्टर नहीं थे इसलिए मैं मर गया, इसलिए मेरी अर्थी कौन लेके जाएगा? द बेस्ट ऑफ द डॉक्टर्स. कई बार पैसे की कमी के कारण प्रॉब्लम्स होते हैं ना, और पैसे कमी के कारण इलाज नहीं होता, हॉस्पिटल में एडमिट नहीं होता है. तो बोल सकते हैं वो कि पैसे नहीं थे इसलिए क्या हुआ? उसकी मृत्यु. इसीलिए रास्ते में क्या बिछा दिया उसने? कि आगे किसी को ऐसा ना लगे कि Alexander के पास पैसे नहीं था इसलिए वो बच नहीं पाया. और हाथ खुले क्यों रखे? दिखाने के लिए कि सब कुछ जीतने के बाद भी जिस चीज के पीछे मैंने पूरे जिंदगी भर जिस चीज के पीछे मेहनत किया वो सब कुछ तो यही छोड़ के जा रहा हूँ, उसमें से रत्ती भर भी कुछ नहीं लेके जा रहा हूँ ये दिखाने के लिए. जैसे आपने गुरु ग्रंथ साहिब में एक स्टोरी, गोविंद देव जी, उनके गोविंद देव जी, उनके विषय में एक स्टोरी आता है. सो सेटिस्फेक्शन, इफ वन इज नॉट सेटिस्फाइड देन ही विल बी अनहैप्पी ऑलवेज. Even he can conquer whole world, still he will be unsatisfied. उनके विषय में आता है, गुरु गोविंद देव जी जब एक बार अपने शिष्य के यहाँ गए थे, बहुत उनके richest disciple थे, बहुत बड़े शिष्य थे, अमीर शिष्य थे, उनके यहाँ गए थे. तो उन्होंने देखा कि उनके लिए अच्छे सब कुछ तैयार करके रखा उनके वेलकम के लिए, लेकिन इन्होंने देखा, इनके गुरु ने देखा कि उनमें क्या है, एक अहंकार आ गया है, अहंकार आ गया है. तो उसको गुरु का कार्य होता है शिष्य को भक्ति में आगे बढ़ाना, जो भी प्रॉब्लम आ रहे उसको डाउन करना ताकि उसकी भक्ति आगे बढ़े. तो उन्होंने क्या बोला उनको,
मेरे पास अभी तो सब कुछ, बोला कि गुरु जी मैं आपकी क्या सेवा करूं, क्या सेवा कर सकता हूं, जो आप बोलेंगे मैं वो कर सकता हूं, आप बोलेंगे तो बड़ा मैं आपके लिए मंदिर बना सकता हूं, जो आप बोले सब कर सकता हूं। तो गोविंद देव जी ने बोला उस समय, गुरु गोविंद देव जी ने, कि अभी तो मेरे पास सब कुछ है, अपनी थैली से एक छोटा सा सुई निकाले, निडल, उनके जो निडल है, ये निडल अभी बूढ़े हो गए थे, बोले मैं थोड़े दिन बाद मरने वाला हूं और मरकर मैं स्वर्ग चला जाऊंगा, अभी तो मेरे पास कोई साधन नहीं है कि मैं इस निडल को स्वर्ग लेकर जाऊं, लेकिन मुझे ये वहां जरूरत पड़ेगा, मेरी आवश्यकता है वहां पर, मेरे पास कोई साधन नहीं है। उस समय बाद तुम आओगे, तुम भी मरोगे तो आओगे ना, तब ये निडल लेकर आना, मुझे वहां जरूरत है, तुम्हारे पास सब कुछ है, कुछ ऐसा करके इसको लेके आना। देन ही अंडरस्टूड क्या बताना चाह रहे हैं, कि जो भी हम यहाँ जो भी किए प्राप्त किया, जिसके पीछे हम भागे हो क्या, अल्टीमेटली सो मेन थिंग इज सेटिस्फेक्शन, सेटिस्फाइड। इसीलिए आपने सुना होगा संतोषम ही परम स्वरूप, जो संतोष है उसके लिए सब कुछ आसान है। सो सुदामा ब्राह्मण के बारे में आता है, सुदामा ब्राह्मण इज सो मच प्रॉटी स्टिकन स्टिल ही इज सेटिस्फाइड। बट यहाँ पर दो चीज बताया गया है, एक तो बताया गया है कि दो लोगों के गुड क्वालिफिकेशन को कोई भी नोटिस नहीं करता है, कितने भी अच्छी क्वालिटी रहे अगर किसी में, अगर वो दो कंडीशन में है तो उसको कोई उसको नोटिस नहीं करता। वन इज पॉवर्टी स्ट्रिकन, इफ समवन इज वेरी पुअर, इफ समवन इज वेरी पुअर देन नोबडी नोटिसेस हिम। आपने देखा इतने सारे गरीब हैं, है ना, टू मच पुअर, तो उनको कोई नोटिस नहीं करता, चाहे उनमें कितनी भी अच्छी क्वालिटी है, नोबडी नोटिसेस। एंड सेकेंड इज टू मच पॉवर्टी स्ट्रिकन इज नॉट गुड, दैट्स व्हाई समवन One should have proper at least living standard. How to live a proper civilized life. And second is one if someone is too greedy. अगर कोई बहुत ज्यादा लालची, बहुत ज्यादा मोह में पड़ा हुआ है, तो उसके सारे अच्छे qualities क्या हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। Nobody notices that. Nobody notices. यहाँ पर Prabhupada जी बोलते हैं, if someone becomes, if one is poverty, दरिद्र, all his good qualities become null and void, nobody notices. Similarly, if one becomes too greedy, his good qualification are lost. So that's why, therefore the adjustment is that one should not be poverty stricken, but one must try to fully satisfied with the bare necessities of the life and not be greedy. Right, there are two sides of pendulum. Pendulum hai na? Ab dena pendulum kabhi bhi na idhar rukta hai na hi, इस एंड में रुकता है, दोनों एंड में नहीं। वन इज लाइक अ वेरी पॉवर्टी स्ट्रिकन एंड सेकंड इज लाइक अ वाज ग्रीडी, एक के पास कुछ भी नहीं और एक के पास सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं है। सो पेंडुलम हमेशा बैलेंस होना चाहिए। सो दैट इज वन, वन मस्ट नो हाउ टू एडजस्ट हिज लाइफ नाइसली सो दैट ही कैन प्रैक्टिस भक्ति। द मेन थिंग इज टू प्रैक्टिस भक्ति। सो हाउ टू प्रैक्टिस भक्ति, हाउ वन कैन बी सैटिस्फाइड फॉर द ड्यूटी, to be satisfied with the bare necessities is therefore the best advice for spiritual advancement. That's why to make spiritual advancement one must be materially satisfied. If someone is materially unsatisfied, there is no question of advancement in Krishna consciousness. So materially one should be satisfied, then he will be able to advance in spiritually, just like Sudama Brahman. Sudama Brahman, we'll see two examples. Sudama Brahman is having nothing, just bare necessities he is able to fulfill. Whatever, just need to eat, something like that. Still he is so much satisfied. Another hand, Amrish Maharaj is there. You know Amrish Maharaj, right? He is a great king. Great king. He is also having everything. Everything. But he is personally engaged in serving Lord only. हमेशा भगवान की सेवा में ही लगे। उनके पास सब कुछ था लेकिन वो उनसे क्या नहीं थे, अटैच नहीं थे। सो ही वॉज कंप्लीट हैप्पी। वन इज एक एग्जाम्पल सुदामा ब्राह्मण का, जिनके पास कुछ नहीं था बट ही वॉज सेटिस्फाइड। वन इज अम्बरीश महाराज, उनके पास सब कुछ था, स्टिल ही वॉज सेटिस्फाइड। ही वॉज नॉट सेइंग ऑल हिज ऑपुलेंसेस एज हिज ओन ऑपुलेंसेस, बट ही सीज एवरीथिंग एज अ गिवन बाय सुप्रीम लॉर्ड। So that's why to make spiritual advancement, one must be materially
whatever Lord has given me, that is for me. Whatever Lord has provided me, I think this is only required for me. Just bear whatever is given. If someone is very wealthy, that's fine. If someone is having just bare necessities to fulfill, that's also okay. But main thing is how we now engage ourselves in service of Krishna. Pandavas. Pandav ke paas ek samay kuch bhi nahi tha. Still they are satisfied. Jab wo jungle mein the to, right? Jab unko juwa mein hara diya gaya, so jab wo jungle mein chale gaye agyat, still that time also they are complete satisfied. राज्य जीतने के बाद युधिष्ठिर महाराज राजा बन गए, स्टिल तब भी वो वही कंडीशन में थे. ऐसा नहीं कि युधिष्ठिर महाराज पहले रो रहे हो पांचों पांडव बैठ के कि हमारे साथ क्या हो गया, अन्याय हो गया, बड़ा हमको लूट लिया गया. और एक समय फिर जीतने के बाद हंस रहे हो कि नाउ वी आर कंप्लीट, हमें तो अब मिल गया. नहीं, दोनों कंडीशन में इधर सेम जैसा बिहेव जो है पहले कर रहे थे वैसे ही बिहेव बाद में कर रहे हैं. जस्ट लाइक भगवान रामचंद्र अनाउंसमेंट हुआ, दशरथ ने अनाउंस किया कि नाउ द नेक्स्ट किंग विल बी लॉर्ड रामचंद्र नेक्स्ट डे, अगले दिन. बट सेम नाइट उसी रात को फिर से एक और खबर आती है कि भगवान रामचंद्र को कहाँ जाना पड़ेगा, वनवास जाना पड़ेगा. जब दशरथ ने उनके पिताजी ने भगवान रामचंद्र को बोले कि उन्होंने ही बताया कि आप कल राजा बनोगे, और उन्होंने रात में बताया कि अभी क्या होगा तो आपको वनवास. तो जब दोनों मैसेज में भगवान रामचंद्र के बारे बताते हैं वाल्मीकि रामायण में, दोनों कंडीशन में भगवान रामचंद्र का फेस जैसा था वैसा ही था. जब उनको पहला न्यूज मिला तब भी वैसा था, जब दूसरा न्यूज मिला तब भी वैसा था. सो दैट इज कॉल्ड सेटिस्फैक्शन. Because he is satisfied. External doesn't matter. External situation kya hai, that doesn't matter for me to become happy. I am not controlled by anyone outsiders. I am controlled by myself within. My Paramatma Lord is there. Just like if someone is controlled by other outside, bahar ke log aise control karenge to aap dekhna, there are so many people. They generally get affected by outside, right? किसी ने कुछ थोड़ा बोल दिया तो क्या होगा, गुस्सा हो जाएगा. फिर कहीं गया किसी ने थोड़ा सा कुछ बोल दिया, देन अगेन ही विल बिकम एंग्री. किसी ने तारीफ कर दिया तो टू मच हैप्पी. फिर थोड़े देर बाद कुछ और हो गया तो सो कंट्रोल्ड बाय आउटसाइडर्स. सो वन शुड नॉट बी कंट्रोल्ड बाय आउटसाइडर. दैट्स व्हाई हैप्पीनेस इज विद इन, नॉट आउटसाइड. सिंपल, बिकॉज सेटिस्फैक्शन इज विद इन. सेटिस्फैक्शन इज विद इन. So that's why one should understand all these things. This is very important key factor how we can advance in bhakti when we are satisfied. Jab hum satisfied rahenge, then we will be able to do our things in proper manner also. Krishna says in Bhagavad Gita, Brahma Bhuta Prasanna Atma Na Sochati Na Kanchati Sama Sarvesu Bhutesu Mad Bhakti Labhate Param. Brahma Bhuta Prasanna Atma Na Sochati Na Kanchati. बहुत ज्यादा लैमेंट नहीं करता है, नहीं बहुत कुछ डिजायर करता है. ही इज प्रसन्न, दैट्स व्हाई ही इज सैटिस्फाइड. बहुत ज्यादा लैमेंट एंड डिजायर मतलब व्हाटएवर लॉर्ड हैज गिवन ही इज सैटिस्फाइड इन दैट. जो भी भगवान ने हमें दिया उसमें क्या रहते हो, संतुष्ट रहता है. इसीलिए कृष्ण कितने जगह बोले हैं संतुष्टम सततम योगी. जो योगी है, जो भक्त है, वो क्या होता है, संतुष्ट होता है. जो संतुष्ट होता है लक्षण है, संतुष्ट रहेगा तो ही विल गेट सुख हैप्पीनेस. और जो संतोष नहीं रहेगा उसमें सुख नहीं रहेगा, जब सेटिस्फाइड नहीं रहेगा देन ही विल बी ऑलवेज अनहैप्पी. कुछ भी ट्राई कर ले, कुछ भी मेथड अप्लाई कर ले लाइफ में, ही विल बी ऑलवेज अनहैप्पी. तो ब्रह्मभूत प्रसन्न आत्मा न सोचति न कांक्षति सम सर्वेषु भूतेषु मद भक्ति लभते परम. ही विल बी प्रसन्न अगर वो सेटिस्फाइड है तो. जस्ट लाइक मैंने एक स्टोरी सुना था इसी विषय में, सेटिस्फैक्शन, हाउ सेटिस्फैक्शन, हाउ बाय सेटिस्फैक्शन वी विल बी हैप्पी. तो जैसे एक राजा था, एक राजा और उसका मंत्री था. राजा ने बोला कि मुझे जंगल जाना है, जंगल में भ्रमण के लिए जाना है, लेकिन मुझे पैर में कांटे ना लगे इसके लिए
तुम हर जगह क्या करो, जंगल में कारपेट बिछवा दो, कारपेट पूरे जंगल में, रास्ते में। आप समझ सकते हो, पूरे जंगल में कारपेट बिछाया जाएगा तो उसका क्या होगा, उसके उसका पूरा करेंसी चला जाएगा उसमें। सो मंत्री जो था, ही वाज वाइज, बुद्धिमान था, उसने क्या किया, पूरे जंगल में कारपेट बिछाना संभव नहीं है। दैट इज जस्ट लाइक ही एडजस्टिंग आउटसाइड, है ना, पूरे आउटसाइड को एडजस्ट करने के बराबर है, मतलब दुनिया को एडजस्ट करो, है ना, ये ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए फॉर मी। मंत्री ने क्या किया, मंत्री ने जूता लाया, और जूते का जो अंदर में होता है ना पार्ट, उसमें क्या किया, उसने मखमल डाल दिया था, सोल, सॉफ्ट सोल। अब जाने से पहले उसको राजा को उसने पहना दिया। राजा से पूछा, राजा कैसा लग रहा है मखमल में, योर वॉकिंग ऑन कारपेट ना, अच्छा लग रहा है कारपेट, बिकॉज इज कारपेट ना जूता था जो, हाँ गुड गुड। सो पूरे जंगल में वो कैसे गया, उस जूते के साथ गया, सॉफ्ट सोल था, तो कहीं कांटे भी आते थे तो जूता जो था, वो जूता जो इतना अच्छा था, उसके कारण उसे कांटे नहीं चुभ रहे थे। सो जो जूता है, दैट इज अ सेटिस्फैक्शन, ही इज सेटिस्फाइड, है ना। उसी तरह से अगर कोई सेटिस्फाइड है तो कितने भी कांटे आएंगे जीवन में, कितने भी परेशानी आएगा, ही विल बी एबल टू ओवरकम दैट। जस्ट लाइक वी कैन सी बाय द एग्जांपल्स ऑफ ग्रेट डिवोटीज, प्रहलाद महाराज, ध्रुव महाराज, पांडवास, all of them got all the problems, so many problems came in their life, still they were able to overcome that just because they are completely dependent upon Krishna and because of they are satisfied. So satisfaction is a very key point. Everything is having solution, but greedy is having no solution. Pure world ko bhi jeet lega uske baad bhi. So how we can be then, how this greediness will help us in bhakti? So ek hai greediness hona, greed hona material object ke liye, and second hai greed hona bhagwan ko janne ke liye. Agar same greed jo hame material cheezon ko paane ke liye, material advancement ke liye jo greed hai, agar usi ko hum transfer kar denge simply on spiritual life, materially hum itna paane ke liye lalayit rahte, ye milna wo milna, अगर वही हम भक्ति में ट्रांसफर कर दें कि मुझे भगवान के बारे में जाना, मुझे भगवद गीता भी पढ़ना है, भगवान का नाम जप करना है, नाम जप हो जाएगा तो मुझे सेवा भी करना है, सेवा करने के बाद कुछ भक्तों को प्रचार करना है, यू अंडरस्टैंड ना, सेम ग्रिड, अगर वही चीज अगर भक्ति में ट्रांसफर हो जाएगा तो ही विल बी टू हैप्पी, टू हैप्पी। इसीलिए बोला गया भक्ति के लिए, इवन इफ वन इज वेरी ग्रेडी टू एनहेंस हिज कृष्ण कॉन्शियसनेस, दिस इज अ ग्रेट बून। इवन भक्ति में आके भी कोई सेटिस्फाइड ना हो, शास्त्र आचार्यगण बताते हैं कि भक्ति में आने के बाद कोई सेटिस्फेक्शन नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए उसको, लौल्यम, लौल्यम मीन्स डिजायर टू हैव मोर इन भक्ति, लौल्यम। सो तत्र लौल्यम एकलम मूलम, दिस इज द बेस्ट पाथ ऑफ लाइक, अगर कोई भक्ति में है, ही इज ग्रीडी अबाउट, आई वॉन्ट टू एडवांस मोर एंड मोर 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 मोर, मुझे प्रचार करना है, मुझे भगवत गीता बांटना है, दो बांटा और बांटना है, आज मैं सुबह जो है 6 बजे उठा, कल मुझे जल्दी उठ के जप करना है, दिस इज लाइक सिंपल एग्जांपल। सो सेम ग्रीड इन है, सेम ग्रीड जो हमें मटेरियल ऑब्जेक्ट के लिए, उसको सिंपली भक्ति के लिए अगर ट्रांसफर कर देंगे, सो दैट विल हेल्प अस इवन टू गो बैक ऑन बैक टू गॉड हेड, सिंपली जन्म मृत्यु से बाहर निकलने के लिए हेल्प। जो एक तरफ हमें फंसा रहा था, वही क्या किया, दूसरी तरफ हमें निकाल दिया। इसीलिए कृष्ण कॉन्शियसनेस इज अबाउट, इसीलिए भक्ति में जो है कभी हमें कुछ छोड़ने के लिए नहीं सिखाया जाता है, क्या सिखाया जाता है, जोड़ने के लिए, देयर इज नथिंग टू लूज, कुछ छोड़ना नहीं है, क्या करना है, सिंपली यू एड। मैं कई बार लोग प्रश्न करते हैं ना, प्रभु जी भक्ति करना है तो कुछ छोड़ना पड़ेगा, छोड़ना क्या पड़ेगा, छोड़ना कुछ नहीं पड़ेगा, यू सिंपली एड कृष्णा। That's why everything, whatever opulences, whatever qualification, whatever things we are having, all that is compared with the zero. Zero. But you have to simply add one before that. Then that value of zero will increase by 10. Right? अगर zero है, उसके सामने एक लगा दिया जाएगा, तो उसका value क्या हो जाएगा?
टेन, दो जीरो है उसके सामने, वेल हंड्रेड। आपके पास पांच जीरो है, उसका कोई वैल्यू है? फाइव जीरो इज इक्वल्स टू जीरो। बट इफ यू आर हैविंग वन बिफोर दैट एंड इट बिकम वन लेग, वन लेग या जीरो टू वन लेग। सो यू मे बी हैविंग मेनी क्वालिटीज, यू मे बी हैविंग लॉट ऑफ गुड क्वालिटीज विद इन योर सेल्फ विथ यू, बट यू हैव टू सिंपली एंगेज दैट इन द सर्विस ऑफ कृष्णा एंड जस्ट बाय दैट द वैल्यू गेट इंक्रीज बाय सो मच। Just like there are so many speakers are there outside, you see, there are so many news anchors are there, good speakers are there, speaking so many things, but what they are speaking? Just some material talks, yeah, some politics, some cricket, some Bollywood, right? So many things. Hamesha kuch na kuch bol rahe hain, lawyers, they have so much nice capacity to take things. मटेरियल थिंग्स वो उनको और क्या कर रहा है, कर्म बंधन में बांध रहा है, कर्म बंधन में बांध रहा है। बट सिंपली अगर वो भगवान कृष्ण को वहां पर रेड कर दिया जाएगा तो उनको कर्म बंधन से बाहर निकल जाएंगे। वहां से अगर किसी को अच्छा बोलना आता है, जस्ट प्रीच अबाउट कृष्ण, इफ यू आर गुड सेल्समैन जस्ट डिस्ट्रीब्यूट भगवद गीता। So, Krishna consciousness, we can utilize everything. Everything we can utilize. Chota bachcha hai, he can chant, dance in kirtan. People like to dance, but they are dancing in some mundane songs. And mundane songs, us song mein dance karne se kya ho raha hai? They are entangling themselves more and more in material loophole, material loop. And then it will be very difficult to get out from that. That is just like that spider is getting entangled in the net. Spider जो होता है मकड़ी, जाल बनाता है अपने लिए. Whole life he just work for that जाल net बनाते रहता है. At last क्या होता है वो उसी में फंस जाता है. इतना जाल बनाता है, ऐसा जाल बनाता है कि उसको ही नहीं पता होता है कि निकलना कैसे है वहां से. वो बनाता है दूसरे को फंसाने के, लेकिन उसमें वो खुद फंस जाते हैं। सो कर्म बंधन इज लाइक दैट, कर्म बंधन इज लाइक, जो भी हम कर्म कर रहे हैं, हम ऐसे कर्म करते जा रहे हैं कि वो हमें ही बांध देता है लास्ट में। थ्री मोड्स ऑफ मटेरियल नेचर, आपने भगवद गीता की शुरुआत में देखा होगा ना, सतोगुण रजोगुण तमोगुण, तीन जो है कैसे एक जीव के ऊपर कार्य करता है और उसको बांधता है। So that's why it is very important to understand bhakti nicely. जो भी हम कर रहे हैं, just utilize that for the Krishna. हमारा जो भी समय है, just think how I can utilize my time for Krishna. 24 hours, how we can utilize that? कई लोगों को सोने से पहले कुछ देखने का आदत हो जाता है, just see about Krishna, read about Krishna, hear about Krishna. You have some, you want to hear some, just hear some kirtan, some good lecture. You want to read some books, nice books are there. Krishna book, so many books are available. Prabhupada struggled a lot to give all these things to us. He established this society, ISKCON society. Why he gave? Because people who are entangled outside, they can come here and they can perfect their life. So Prabhupada, you should compare this temple with like oasis in desert. जैसे जंगल का रेगिस्तान में कहीं पर थोड़ा सा पानी अवेलेबल रहता है, राइट? रेगिस्तान है, रेगिस्तान में पानी मिलना क्या है, बहुत ही मुश्किल है काम है, मिलता भी नहीं। जंगल में कहीं डीप फॉरेस्ट में पानी मिलना, कोई बहुत प्यासा है कैसे बुझाएगा अपनी प्यास? अगर उसको थोड़ा सा कहीं पानी मिल गया, थोड़ा सा कहीं पर पानी है, that is like a uske jeev pran hai uske liye, right? He will survive just by that water. Similarly, jo mandir hai, temple hai, this association of devotee is like a that, compare with that. One can get out from this material world, hearing of Krishna, coming to temple, offering offerings to Krishna. Man manavo mat bhakto, Krishna is a very simple person. Man manavo mat bhakto, madhya jeev mam namaskaro. माँ में वैसे सत्यम देख प्रति जानी प्रियो में
Very simple process. Bhakti is very simple. There are different processes are there. Ashtanga Yoga, Dhyan Yoga, then Gyan Yoga, then Bhakti Yoga. Bhakti Yoga is so simple. Stryo vaisya tatha sudra tepi yanti param gati. Anybody can get themselves. Sudra vaisya. Anyone can just have Bhakti. अष्टांग योगा हो कैन प्रैक्टिस अष्टांग योगा. आगे बोला जाएगा कि आप सबको हम अभी सेशन के बाद एक घंटे प्रैक्टिस करेंगे अष्टांग योगा. एक पैर में खड़े हो गए बट इन कल योगा वेरी सिंपल प्रोसेस. इवन सी अवर काम क्रोध लोभ मोह ऑल दिस कैन बी इवन यूटिलाइज्ड फॉर भक्ति. इफ यू आर हैविंग सो एंग्री बहुत गुस्सा आता है यूटिलाइज दैट फॉर सर्विस टू कृष्णा. हनुमान जी हाउ ही यूटिलाइज राइट. उनको बहुत गुस्सा आता था. गुस्सा आया किसके ऊपर आया लेकिन रावण के ऊपर. यूटिलाइज दैट पूरा लंका जला दिया. इतना गुस्सा आया कि लंका जला दिया. सो यूटिलाइज लाइक दैट. सो वन कैन जस्ट इंट्रोस्पेक्ट देमसेल्फ एंड हाउ इज माई लाइफ हाउ आई विल sit, how I will change my lifestyle so that I can become good Krishna conscious person. Kaise main apne lifestyle ko change karungi, I can become good Krishna conscious person. And by just doing the simple things, we will be happy in our life. So this bhakti is that's why known as a path of happiness. Path of happiness. So many times Prabhupada used to say, just chant and be happy. Simple thing, just chant and be happy. But one has to understand how one will become. Just shift your thinking ability, you know? The way of thinking. Nobody taught till us how to become happy. Bachpan se, na, humne kitni sari books padha, lekin aaj tak koi nahi sikhaya. Har class mein hum 6 subjects padhte the. Mathematics, chemistry, physics, bio, this, that, this, science. But aisa koi subject nahi tha, jahan par bataya gaya ki how to become happy. But this bhakti process is to become happy. That's why you see, कोई अगर भक्ति कर रहा है तो आप नहीं पाएंगे कि वो बहुत ज्यादा दुखी है. Possible नहीं. If he is sincerely practicing bhakti, sincerely and seriously, वो कभी दुखी रहेगा ही नहीं. He'll be always दुखी रहेगा. हो सकता है इसलिए दुखी रहेगा कि कैसे भक्ति को आगे प्रचार किया जाए. बट अपने लिए तो कभी दुखी नहीं रहे. पर दुख दुखी हो सकता है. दूसरे को दुख में देख करके उसको दुख होएगा, है ना. दूसरे को दुख में देख करके उसको भक्त दूसरों को दुख में देख करके स्वयं दुखी रहता है. अपने लिए कभी नहीं रहता. लेकिन बाहर ऐसा नहीं है. बाहर क्या है, पर दुख सुखी पर सुख दुखी. दूसरे को दुख में देख करके खुश रहता है. खुद स्वयं खुश है. दूसरे को दुख में देख करके खुश रहेगा राइट. But Bhakta is just opposite. Yudhishthir Maharaj. जब यक्ष ने पूछा, जब उनका जवाब दे दिए तो बोले कि तुम्हारे चार भाई अभी लेटे हैं ना, मृत्यु को प्राप्त कर लिए. तुम किसे जिलाना चाहते, किसे जिंदा करना चाहते हो. तो युधिष्ठिर महाराज चाहते तो क्या बोल सकते थे, भीम अर्जुन इज देयर है ना, नकुल सकते. भीम और अर्जुन के सगे भाई थे राइट. सेम सन ऑफ कुंती, कुंती माता के पुत्र थे. और नकुल और सहदेव मातृके थे, सौतेली माँ के. लेकिन युधिष्ठिर महाराज ने क्या बोला, सहदेव. अब बोल सकते थे अरे सहदेव छोटा है, मेरी क्या रक्षा करेगा. अगर भीम रहेगा तो गदा से उसको कम से कम अपना कमांडर तो बना दूंगा, या अर्जुन रहेगा तो. बट so just these are simple things. So bhakti is very simple for, that's what Prabhupada used to say, bhakti is simple for simple person and bhakti is difficult for difficult person. So just we have to shift whatever qualities you are having, whatever good things we are having, we have to utilize everything in service of Krishna. Whatever our propensities is, हमारे जो भी propensity है उसको हमें भक्ति में utilize करने का प्रयास करना चाहिए. ऐसे हम विल बिकम हैप्पी. इसलिए यहाँ पर नारद मुनि जो है युधिष्ठिर महाराज को बताते हैं
कि बहुत सारे लोग हैं जो बहुत बड़े बड़े पद को पोजीशन को हासिल कर लिए, लेकिन बिकॉज दे आर नॉट सेटिस्फाइड दे फेल फ्रॉम दैट प्लेस. रावण सच हाई प्लेस राइट किंग, बट क्या हुआ अल्टीमेटली फॉल डाउन. हिरण्यकश्यपु ही वॉज द ग्रेटेस्ट पर्सन ऑफ दैट टाइम. नाउ ब्रह्मा जी कहते हैं कि जब उनके पास आते हैं हिरण्यकश्यपु, ना भूतो ना भविष्यति, ना ही भूत में किसी ने ऐसा तपस्या किया जैसा हिरण्यकश्यपु ने किया, ना ही भविष्य में कोई करेगा, ना भूतो ना भविष्यति, जिस तरह का तपस्या उन्होंने किया. लेकिन क्या हुआ अल्टीमेटली, ड्यू टू ग्रीड, ड्यू टू अनसेटिस्फेक्शन, पूरे संसार का हर कोई आके उनके सामने प्रणाम कर देते, इवन इंद्र चंद्र यमराज हर कोई आकर के हिरण्यकश्यपु को प्रणाम करके जाते थे. यमराज जी ने नियम बदल दिया था, जो भी अच्छे काम करता था उसको नरक लोक में लेके जाते थे और जो गंदा काम करता था उसे स्वर्ग लेके जाते थे हिरण्यकश्यपु के प्रभाव से. बट सिर्फ एक था जो उनकी बातों को नहीं सुनता था, प्रहलाद. उसके कारण उसकी जिंदगी पूरे बर्बाद हो, परेशान हो गया एक बच्चे से, अनसेटिस्फाइड. सब कोई सम्मान कर रहे हैं, अगर छोटा बच्चा है छोड़ दिया होता तो उसको मरता हो नहीं, लेकिन दैट्स ग्रेट. दैट्स व्हाई यहाँ पर बोला गया कि इवन वन कैन अचीव द हाईएस्ट पोजीशन बट बिकॉज ही इज अनसेटिस्फाइड, नो सेटिस्फेक्शन, नो अटैचमेंट फॉर कृष्णा, दैट्स व्हाई दे विल फॉल फ्रॉम दैट पोजीशन. सो वन मस्ट अंडरस्टैंड ऑल दिस थिंग्स एंड वी शुड try to mold our life in such a way that we can practice bhakti nicely in our life. But problems will always be there in life. Hamesha har kisi ke jeevan mein problem to rahega hi, koi bhi nahi hai jiske jeevan mein problem nahi hai. But still problem hone, despite of having problems, how we are practicing bhakti, that matters and that Krishna says. Pandavas are having all the problems, still they practice and that's why Krishna became happy with them. Okay, so we'll stop here. Time is very much up. Thank you very much. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Agar koi question hai to aap log puch sakte hain, otherwise prasadam. Hare Krishna. Hare Krishna. As you mentioned that in each and every situation we have to bring Krishna in center, then only we can proceed further in the path.